हजारों उलझने राहों में और कोशिशें बेहिसाब, हजारों उलझने राहों में और कोशिशें बेहिसाब, इसी का नाम है जिंदगी, चलते रहिए जनाब। इसी का नाम है जिंदगी, चलते रहिए जनाब। सबके दिलों में धड़कना जरूरी नहीं होता, सबके दिलों में धड़कना जरूरी नहीं होता। कुछ लोगों की आंखों में खटकने का भी एक अलग ही मजा है। उम्र और जिंदगी में बस फर्क इतना, जो दोस्त बिना बीते उसे उम्र कहते हैं और जो दोस्तों के साथ गुजरे वो जिंदगी होती है। एक सपने के टूटकर चकनाचूर हो जाने के बाद दूसरा सपना देखने के हौसले को जिंदगी कहते हैं। पूरी की ख्वाहिशों में ये इंसान बहुत कुछ खोता है, पूरे की ख्वाहिशों में ये इंसान बहुत कुछ खोता है। भूल जाता है कि आधा चांद भी खूबसूरत होता है। धन्यवाद। Do not forget to subscribe this channel and like and share this video. And share this video with your friend. Thank you.